अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा सीज फायर का ऐलान किए जाने के बावजूद इजराइल के कई शहरों में सायरन बज रहे हैं। ईरान की ओर से मिसाइलें दागने की खबर सामने आ रही है। आईडीएफ ने लोगों को सुरक्षित जगहों पर जाने की हिदायत दे दी है। ईरान की तरफ से ये कार्रवाई इजराइल द्वारा उसके सैन्य ठिकानों फोर्दो न्यूक्लियर साइट पर किए गए हवाई हमलों के बाद देखी जा रही है। बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप की घोषणा के कुछ ही घंटों बाद हाइफा, तेल अवीव, यरूशलेम में सायरन की आवाजें सुनी जा सकती हैं।